हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि सबवे सफ़र में अनलिमिटेड कॉइन एवरीथिंग अनलिमिटेड कैसे करें। तो आप यहाँ पे डालेंगे सबवे सफ़र मोडी ऐप। दोस्तों तो यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा और देखिए दोस्तों, ये देखा डाउनलोड सबवे सफ़र MOD अनलिमिटेड कॉइन की ऐप। आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको देखो ये दिख रहा है कि आपका यहाँ पे लिखा आ रहा है कि सबवे सफ़र आपका यहाँ पे लिंक आने वाला है। और दोस्तों देखिए, हमारा लिंक आ चुका है और डाउनलोड 74.3 MB। दोस्तों हमारा गेम डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों देखिए, आप यहाँ पे जाके और दोस्तों अब आपका ये गेम डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। देखिए दोस्तों, हमारा गेम यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। देखिए दोस्तों, हमारा गेम डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है और ये जल्द ही डाउनलोड हो जाएगा। फिर आप इस डाउनलोड होने के बाद आप इस पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद जब आप इस गेम को रन करेंगे तब आपके की कॉइन सब अनलिमिटेड हो चुके होंगे। थैंक यू फ्रेंड्स। प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर my channel and this video. Thank you friends.